दुर्गाष्टमी इनफैक्ट ऑन गोइंग दुर्गा पूजा जो है हमारी, और उसमें जो मेजर हमारे अष्टमी, नवमी और दशमी रहेंगी, तो उस पे हमारा जो भी सब जो त्यौहार है, जो गैदरिंग है, पब्लिक का मूवमेंट है, वो सब पीसफुल रहे। कोई एंटी सोशल एलिमेंट भीड़ का फ़ायदा उठा के कुछ ऐसा बदमाशी करने का प्रयास न करे, और सबको एक स्ट्रॉन्ग मैसेज जाए इस तरह के लोगों को कि मतलब किसी भी तरह की जो है न्यूसेंस बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तो उसी जो है उपलक्ष्य में ये जो है पूरा ऑर्गेनाइज़ किया गया है आज मॉक ड्रिल, ताकि जो एंटी सोशल एलिमेंट्स हैं वो अलर्ट हो जाएं अभी से, कि अगर कुछ भी बदमाशी करी तो पुलिस एकदम तैयार है, आपके साथ बहुत सख्ती से डील किया जाएगा। साथ ही पब्लिक को भी ये कॉन्फिडेंस देने का हमारा ये प्रयास है कि आपका ये त्यौहार है, हम आपके साथ हैं खड़े हुए, ताकि आप अपना त्यौहार एकदम खुशी से मनाएं, भव्य तरीके से मनाएं और एकदम निश्चिंत होकर मनाएं, ताकि मतलब आपको ये अश्योर करने के लिए कि आपके पीछे आपके गार्जियंस, बोकारो पुलिस प्रशासन, बोकारो का सब खड़े हुए हैं और हम पूरे तैयार हैं। ऐसी ही ताज़ा और दिलचस्प खबरों के लिए फॉलो, लाइक और सब्सक्राइब करें दी खबरली।